وأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. حمد و ثنا کی تعریف کی بڑائی اس خالق کائنات کے لیے جو ساری کائنات کا خالق اور مالک ہے, ساری کائنات کا نظام چلانے والا, جس کی اجازت کے بغیر پتا بھی حرکت نہیں کرتا, حقیقی دادا نوازنے والا, مشکل کشا حل کرنے والا اللہ کی ذات ہے. درود و سلام خاتم النبیین سید المرسلین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, بہت سے صحابہ حضرات, دوست و بزرگ ہو, ساتھی ہو, بھائی ہو, اللہ رب العزت نے قرآن مجید کی ان آیات میں ایک چیز کو واضح کر دیا کہ اللہ رب العزت نے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, ان کے آنے کا مقصد کیا تھا اور اسی طرح ان کے فضائل کیا ہیں اور ان کے معجزات کیا ہیں. اللہ رب العزت نے اپنے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو کن فضائل کے ساتھ نوازا, کن معجزات کے ساتھ نوازا, اور وہ خصوصیات اور وہ فضائل جو اللہ رب العزت نے وہ خصوصیات دوسرے انبیاء کو نہیں دی, ہمارے پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی ہیں. کیونکہ ربیع الاول کا مہینہ آمد آمد ہے اور پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کا دنیا میں آنا اسی مہینے میں ہے, اور آپ کی سیرت کیا ہے, آج کا مسلمان آپ کی سیرت کو اپنا کر, آپ کے کردار کو اپنا کر کیا اس پر عمل بھی کرتا ہے کہ نہیں کرتا. اللہ رب العزت نے کہا, یا ایوہ النبی, اے پیغمبر, ہم نے آپ کو بھیجا گواہی دینے والا, خوشخبری دینے والا, اور اللہ رب العزت کے عذابوں سے ڈرانے والا, اللہ کے دین کی تبلیغ کرنے والا, اور روشن چراغ بنا کر بھیجا, لوگوں کو تاریکیوں سے, اندھیروں سے, گمراہی سے نکال کر روشنی کی طرف, ہدایت کی طرف, جہنم سے نکال کر اور جنت کی طرف بنا کر بھیجا, ان تمام چیزوں کے لیے تاکہ لوگوں کو سیدھے راستے کی تبلیغ کی جائے. نبی علیہ السلام و سلام حضرت ابراہیم علیہ السلام و سلام کی اولاد میں سے ہیں اور آخری نبی ہیں. انبیاء کا سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا, جب کے بعد نکلے 124,000 انبیاء آئے, بعض کے پاس کتابیں تھیں اور بعض کے پاس صحیفے تھے, لیکن اللہ رب العزت نے آخری پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ نبوت کا سلسلہ ختم کر دیا, اور اب قیامت کا کوئی نبی رہے گا, کتاب رہے گی, اور نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم رہے گے, کتاب قرآن مجید رہے گا, اور اسی کو پڑھا جائے گا اور اسی پر عمل کیا جائے گا, اور دین اسلام کے علاوہ کسی اور دین کو قبول نہیں کیا جائے گا. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل اللہ رب العزت نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا, تمام لوگوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا, انسانوں میں چاہے مسلمان ہے, چاہے غیر مسلم ہے, غریب ہے, فقیر ہے, یتیم ہے, اللہ رب العزت نے ان کو سبھی کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجا. مشرکین جس وقت پیغمبر علیہ السلام و سلام کے خلاف تھے, طرح طرح کے وہ کام کر رہے تھے,
लेकिन एक मतबा सहाबा ने कहा, अल्लाह के रसूल मुशरिकीन के लिए वो दुआ करे, अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको निस्तो नाबूद करे, अल्लाह रब्बुल इज्जत इनको तबाह बर्बाद करे। तो पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मैं बस ये तबाह करने के लिए नहीं आया, लोगों को बर्बाद करने के लिए नहीं आया। वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, और मुझे तमाम जहानों के लिए रहमत लिल आलमीन बना कर दिया। सहाबा ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल जिंदगी का सबसे सख्त तरीन दिन आपका कौन सा है? आपने फरमाया, मेरी जिंदगी का सबसे सख्त तरीन दिन ताइफ का दिन है। जिस वक्त मैं उनको तबलीग करने के लिए गया, उन्होंने तबलीग कबूल करने की बजाय मुझ पर इतने पत्थर बरसाए, अगर मैं खड़ा होता उससे खड़ा नहीं होया जाता था, बैठता था बैठा नहीं जाता था, लहू लहान थे, और इसी तरह मेरे जूते जो थे खून के साथ भर चुके थे। मैं पास ही बाग में जाकर बैठा, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए, कहा सलाम अलैकुम। अल्लाह के रसूल ने कहा वालेकुम सलाम, कैसे आए हो? कहा मुझे अल्लाह ने भेजा है, आपको इतना उन्होंने आपके जुल्म किया, इतनी तकलीफें दी, अगर आप मुझे इजाजत दे इस बस्ती को ताइफ की बस्ती को दोनों पहाड़ों के दरमियान कुचल दिया जाए, तबाह कर दिया जाए। तो पैगंबर अलैहिस्सलाम, अगर कि इंसान अपना इंतकाम ले सकता है, बदला ले सकता है, तो पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से कहा, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, मैं बस्तियां तबाह करने के लिए नहीं, बस्तियों को आबाद करने के लिए आया हूँ, लोगों को तबाह करने के लिए नहीं, लोगों को हदायत की तरफ लेकर जाने के लिए, गमराही से निकाल कर हदायत की तरफ, तारीकी से निकाल कर रोशनी की तरफ लेकर जाने के लिए मुझे बना कर भेजा। आप सही पे भी है या तो वो खत्म हो चुके हैं, अगर मौजूद है अपनी असली हालत में नहीं है, तो जिस वजह से पैगंबर अलैहिस्सलाम को जो कुरान दिया गया वो अपनी असली हालत 1400 साल गुजर जाने के बावजूद भी उसी तरह मौजूद है। आयात को क्या और अल्फाज को क्या अलग तक तब्दील नहीं हुए, क्योंकि इनकी हिफाजत का जिम्मा अल्लाह की जात ने खुद लिया। फरमाया, इन्ना लहु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून, कि इस ज़िक्र को इस कुरान को हम ही नाज़िल करने वाले हैं और हम ही इसके मुहाफ़िज़ बनाकर भेजे गए। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हर चीज के साथ मोहब्बत, आप हर हर चीज के लिए रहमत लिल आलमीन बनाकर भेजे गए। शुरू शुरू में अल्लाह के रसूल खुतबा दिया करते थे, खजूर का तना था उसके साथ टेक लगाकर खुतबा देते। हजरत जाफर बिन अब्दुल्लाह ने कहा, अल्लाह के रसूल हम आपके लिए मिंबर न बना दे। आपने कहा क्यों नहीं, आपके लिए मिंबर बनाया गया, आप मिंबर पे खड़े होकर जुमे का खुतबा दे रहे हैं और खजूर का तना जो है सिसकिए लेकर रो रहा है जैसे बच्चा रो रहा होता है। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मिंबर से उतरे, खजूर के तने के साथ जाकर आपने सीने के साथ लगाकर और उसकी मोहब्बत के इजहार को दा दी कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जुदाई के लिए खजूर का तना ये कह रहा था कि आज के बाद आप मिंबर पे खड़े हो गए, अब मुझसे जुदाई हो जाएगी, आपकी शफ़क़त आपकी मोहब्बत आपकी उल्फत, और जिसकी वजह से खजूर का तना भी हो रहा था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बेशुमार मोजज़ात के साथ नवाजा, खंदक का मौका है और भूख लगी है, अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी खंदक खोद रहे हैं, सहाबा के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। आज किसी को दौलत मिल जाए, किसी को ओहदा मिल जाए,
वो अपने वर्कर के साथ बैठ के खाना खाना गवारा नहीं करता, उनके साथ बैठ कर मुलाकात करने के लिए गवारा नहीं करता। वो सैयदुल अंबिया, वो पैगंबरों के अंबिया, नबी अलैहिस्सलाम सहाबा के साथ मिलकर खंदक खोल रहे हैं। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने महसूस किया अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूख लगी है। जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहा अल्लाह के रसूल मुझे घर जाने की इजाजत दी जाए। आपने फरमाया जाओ घर, अपनी बीवी से पूछता है घर में कोई खाने के लिए चीज है। कहा एक सा ढाई किलो जौ पड़े हैं, एक बकरी का बच्चा है। आप ऐसे करें जौ की आप रोटी बना दे और बकरी के बच्चे को सीधा कर दे और मैं उसके लिए खाना पर तैयार कर देती हूँ। आप अल्लाह के रसूल को और दो सहाबा को जाकर दावत दे। जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह तआला ने ऐसे ही किया, बकरी के बच्चे को सीधा कर दिया, जाकर अल्लाह के रसूल से आयशा से कहने लगे अल्लाह के रसूल मुझे पता है कि आपको भूख लगी है। खंदक खोदते वक्त मैंने देखा पैगंबर अलैहिस्सलाम ने भूख की शिद्दत को खत्म करने के लिए पेट के साथ पत्थर बांधा हुआ है और सहाबा के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। ये रहमत लिल आलमीन, अपने सहाबा के साथ काम करना और उनके साथ बैठ के खाना खाना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने किन मोजज़ात के साथ पैगंबर अलैहिस्सलाम को नवाजा। जाबिर बिन अब्दुल्लाह आयशा से आराम से कहने लगे अल्लाह के रसूल आपकी और दो सहाबा की मेरे घर पे दावत है, आप सहाबा दो सहाबा को लेकर मेरे घर आ जाए। अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए, कहा सहाबा आप सभी की हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला के घर दावत है। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला कहते हैं मेरे पांव के नीचे से जमीन निकल गई। खाना तीन लोगों का अल्लाह के रसूल ने सभी को ऐलान कर दिया और साथ जाबिर से कहा जाबिर घर जाओगे जब तक मैं नहीं आता तो आपने रोटियां बनाना शुरू नहीं करनी, हड्डियां जो है चूल्हे से नहीं उतारनी। अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात कहकर जाबिर को भेज दिया। जाबिर बड़ी परेशानी की हालत में अल्लाह के रसूल के पास से जब घर आए, बड़ी ही परेशानी है, बीवी बड़ी समझदार है, साबिया बड़ी समझदार है। कहा जाबिर चेहरे में बड़ी परेशानी के लम्हात है, चेहरे में जितने भी आपके सारी की सारी गमगीनी के असरात है, वजह क्या है? हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला ने बताया, कहा कि उन्हें ये बताए दावत आपने सभी की है कि अल्लाह के रसूल ने की है। कहा अल्लाह के रसूल ने की है। कहा घबराने की बात क्यों है, इंतजाम भी बहुत कर, आपको घबराने की जरूरत नहीं, ये समझदार आपने गर्म हुआ बात करने वाली। लेकिन आज जो कोई मेहमान आ जाए उसको पानी पूछने के लिए तैयार नहीं, आपके तो रिश्तेदार ही खत्म नहीं होते, आपके तो दोस्त ही खत्म नहीं होते, आपकी तो रिश्ते खत्म नहीं होती। लेकिन वो कहते हैं घबराना नहीं, अल्लाह के रसूल खुद ही इंतजाम कर लेंगे। अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त आए, बाजार भरा पड़ा, तमाम सहाबा के साथ लोग देख रहे हैं, जाबिर गरीब आदमी है, इतने मेहमान कैसे बैठाएगा, कहां खाना खिलाएगा, किस तरह करेगा। अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा से कहा बैठ जाओ, आपने खाने के अंदर और हड्डिया के अंदर अपना लबाब डाल दिया और लबाब डालने के बाद ताले डाल कर देते गए और सहाबा खाना खाते गए। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला बयान करते हैं 1000 सहाबा ने खाना खा लिया और खाना अभी उतना बाकी है। आपने कहा जाबिर अपने रिश्तेदारों के घर तकसीम करो, अपने हमसायों के घर तकसीम करो, गरीबों के घर तकसीम करो और तमाम के घर तकसीम करो। हजरत जाबिर रज़ियल्लाहु तआला कहते हैं मैंने सभी के घर तकसीम किया, तकसीम करने के बाद मेरी नजर में मेरे मोहल्ले में मेरे रिश्तेदारों में ना कोई मेरा रिश्तेदार रहा ना कोई मेरा मेहमान रहा, सभी को मैंने तकसीम कर दिया, खाना अभी भी उतना ही बाकी था। ये थे हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम का हौसला।
आपके जवाब की बरकत आज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको मेरे शबाब और साहब के साथ नवाजा। अल्लाह के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा के साथ हुदैबिया के मुकाम पे मौजूद है, पीने के लिए पानी खत्म हो गया, पानी नहीं है, पानी थोड़ा सा है, अल्लाह के रसूल उसके साथ वजू करना शुरू हो गए, सहाबा घबरा गए, परेशान है। आपने पूछा सहाबा घबरा क्यों रहे हो, परेशान क्यों हो, अल्लाह के रसूल पीने के लिए पानी भी नहीं है, वजू के लिए पानी तो दूर की बात है। आपने कहा वो लाओ जिसमें पानी है, और पत्थर का प्याला था, अल्लाह के रसूल के पास लाया गया, पानी बिल्कुल थोड़ा था, आपने अपना हाथ डालने की कोशिश की, हाथ ना डाला गया, सिर्फ उंगलियां डाली गई, और उसके बाद जिस वक्त आपने पानी में उंगलियां डाली, सहाबी रसूल बयान करते हैं आपकी उंगलियों के दरमियान से चश्मों की तरह पानी बहने लगा, और 1500 सहाबा ने पानी पिया भी, वजू भी किया, और प्याले में अभी पानी उतना ही बाकी। ये थे हमारे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वजह। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने आपको बेशुमार मोजज़ात के साथ नवाजा, आप रहमतुल आलमीन बनकर आए, लोगों के लिए बहुत ही आसान। कुरान कहता है कि पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं मेरी उम्मत का तकलीफ में पड़ना, मुश्किल और मुसीबत में पड़ना अल्लाह के रसूल के लिए बड़ा गिरा गुजरता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावीह 3 दिन पढ़ाई मस्जिद, पहले दिन पढ़ाई सहाबा मौजूद थे, दूसरे दिन पढ़ाई और सहाबा थे, तीसरे दिन पढ़ाई मस्जिद भर गई, चौथे दिन पढ़ाई मस्जिद भी भरी पड़ी, सहाबा और मौजूद थे, अल्लाह के रसूल चौथे दिन तरावीह पढ़ाने के लिए मस्जिद में नहीं आए। कहा कि मुझे इस बात का डर था, इस बात का खौफ था कि कहीं मेरी उम्मत पर यह फर्ज ना कर दी जाए और मेरी उम्मत जो है मजीद मुश्किल में ना पड़े। हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम अपनी प्यारी से प्यारी, महबूब से महबूब सुन्नत को इस वजह से आपने लाजम करार नहीं किया कहीं मेरी उम्मत के लिए मुशक्कत ना हो जाए। सहाबी रसूल हजरत अनस रजी अल्लाह तआला को याद करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं जिस वक्त मैं नमाज पढ़ाने की इरादा करता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते मेरा इरादा था कि मैं लंबी लंबी सूरतें पढूं, और जब किसी बच्चे के रोने की आवाज आ जाती अल्लाह के रसूल फरमाते मैं फौरन नमाज को मुख्तसर कर देता हूं कहीं बच्चे के रोने की वजह से उसकी वालिदा को तकलीफ ना हो, क्योंकि आप रहमत लिल आलमीन बना कर दीजिए। फिर उसके बाद पैगंबर हजरत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा बयान करती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मुझे इस बात का डर था, इस बात का अगर खौफ ना होता कि मेरी उम्मत के लिए मुशक्कत ना हो, तकलीफ ना हो, मैं हर नमाज के वक्त अपनी उम्मत के लिए मिसवाक का काम फर्ज करा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर नमे हर जगह अपनी उम्मत का ख्याल रखा, कयामत के दिन भी अपनी उम्मत का ख्याल करेंगे। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोग सारे इकट्ठे होकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, आप हमारे बाप हैं, आप अल्लाह के सामने हमारी सिफारिश कर दे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम कहेंगे रब्बी नफ्सी रब्बी नफ्सी मुझे तो अपनी जान की है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, वो भी इसी तरह कहेंगे। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे, वो भी इसी तरह कहेंगे। और उम्मते मुहम्मदिया जिस वक्त पैगंबर अलैहिस्सलाम के पास आएगी आप सजदे में गिर जाएंगे, रोएंगे, अल्लाह के आसमान वाला रब बखूब जानता है, पूछेगा कि पैगंबर आज रोने की वजह क्या है। कहा अल्लाह जो मेरे उम्मती जहन्नम में जा चुके हैं उनको जहन्नम से निकालकर जन्नत में ला दूंगा। हमारे पैगंबर अलैहिस्सलाम ने हमेशा अपनी उम्मत का सोचा, और जिस वजह से आपकी उम्मत को खैरा उम्मत कहा गया, बेहतरीन उम्मत कहा गया। पांचवें आसमान पे मेराज की रात
हजरत मूसा अलैहि सलातो सलाम के साथ मुलाकात हुई। मूसा अलैहि सलातो सलाम आपके साथ मिलने के बाद आंखों से आंसू बहाने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्राइल अलैहि सलातो सलाम से पूछा, ये मूसा अलैहि सलातो सलाम अपनी आंखों से आंसू क्यों बहा रहे हैं? तो मूसा अलैहि सलातो सलाम ने कहा, ये पैगंबर सबसे बाद में आया है और इसकी उम्मत सबसे पहले जन्नत में जाएगी और सबसे ज्यादा जन्नत। कहा मेरी उम्मत बाद में जाएगी और इस पैगंबर की उम्मत, काश मैं भी इस पैगंबर का उम्मती होता। उम्मते मोहम्मदिया पे रशक करने वाले अंबिया आसमानों पे बैठ के रशक करते हैं कि उम्मते मोहम्मदिया बेहतरीन उम्मत, ऐसे पैगंबर की उम्मत जो पैगंबर अपनी उम्मत की कयामत के दिन भी सिफारिश करेगा, दुनिया में भी सोचता रहा, मुश्किलात से बचाता रहा, तकलीफ से बचाता रहा। और नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत उमर दौसी रजी अल्लाह तआला अन्हु को कबीला दौस में तबलीग के लिए भेजा और किसी ने भी हजरत उमर दौसी रजी अल्लाह तआला अन्हु की दावत को कबूल नहीं किया। वापस आ गए, अल्लाह के रसूल ने पूछा, ऐ उमर दौसी रजी अल्लाह तआला अन्हु, बताओ कबीला दौस का क्या बना? कहा अल्लाह के रसूल, हलाक हो गया, तबाह हो गया। और उन्होंने मेरी बात को तस्लीम नहीं किया। सहाबा इस बात पे मुत्तसिब थे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके लिए दुआ करेंगे, लेकिन अल्लाह के रसूल ने कहा, अल्लाह कबीला दौस को हदायत नसीब कर। आप काफिरों के लिए भी बदवा नहीं करते थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरह यूनुस में बयान फरमाया कि लोग जिस तरह अपनी भलाई में जल्दी करते हैं और इनकी बुराई में अगर मैं जल्दी करूं, इनकी उम्र तबाह हो जाए, जिंदगी तबाह हो जाए, क्योंकि ये अपने लिए भी बदवा करते हैं तकलीफ के वक्त, औलाद के लिए भी बदवा करते हैं और दौलत के लिए भी बदवा करते हैं, मैं इनकी बदवा को कबूल नहीं करता। इस वजह से पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमेशा अपनी उम्मत के लिए नरमी का, शफ़क़त का, आसानी का सोचा। आपको रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ के अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्ला बलागुल मुबीन।